हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज मैं रिव्यू लेकर आया हूँ 8 इंच बूफर का। इसे आप सब बूफर के भी रूप में यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। ये देखिए 8 ओम 100 वाट का है, RMS 100 वाट है और 200 वाट इसका पीक पावर है। ये देखिए इसके टर्मिनल है, थोड़े पुराने हो गए हैं। मैंने इसे यूज किया है लगभग 2-3 महीना, उसके बाद मैं इसका रिव्यू ला रहा हूँ। ये देखिए ये भी ठीक ठाक है, डिसेंट है। ये मैंने ऑफलाइन लिया है। ये मुझे ऑफलाइन में 700 का पड़ा था एक पीस। ये देखिए मैग्नेट भी इसका काफ़ी बड़ा है। और ये स्पाइडर देखिए, स्पाइडर थोड़ा ज़्यादा हाइट पे है, जिससे ये जंप बहुत ज़्यादा करता है और बेस भी काफ़ी अच्छा निकालता है। मैंने इसे बेस पर यूज किया था INK 201 BT बोर्ड के साथ, जो कि 2.1 है। मैं उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में भी, आप देख सकते हैं। काफ़ी वेट है इस बूफर का। ये देखिए स्पाइडर काफ़ी हाइट पे है, जिससे ये थोड़ा ज़्यादा जंप करता है और बेस काफ़ी अच्छा निकलता है, लो बेस निकलता है इससे। इसका साउंड टेस्ट भी देखेंगे हम, तो वीडियो को पूरा वॉच करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए काफ़ी स्मूथली ये डाउन अप हो रहा है, या अप डाउन भी कर सकते हैं आप। ये 10G कंपनी का है, 8 इंच में है। इसे मैं चलाऊंगा इस वीडियो में TDA 7265 बोर्ड के साथ, जो कि 2.1 है, 50 प्लस 25 प्लस 25। इसका भी फुल वीडियो हमारे चैनल पे है, आप देख सकते हैं। मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो आइए साउंड टेस्ट करते हैं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए साउंड टेस्ट करते हैं। Get off my section, don't bother with lanes. I'm watching these buddies bounce. Shorty, you tan the rubber band. Come on for the 100 cop. All of that smoke, we gon' run them out. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving.